एक छोटा सा प्यारा खरगोश हरे भरे मैदान में खेल रहा था। चारों तरफ रंग बिरंगे फूल थे और मौसम बहुत सुहाना था। अचानक आसमान में काले बादल छा गए और तेज बारिश शुरू हो गई। खरगोश डर गया और इधर उधर भागने लगा क्योंकि वह पूरी तरह भीग रहा था। तभी एक छोटी सी प्यारी चिड़िया वहां आई। उसके पास एक छोटा सा छाता था। उसने मुस्कुराते हुए कहा, डरो मत, मेरे साथ आ जाओ। खरगोश बहुत खुश हुआ और चिड़िया का धन्यवाद किया। उस दिन खरगोश ने एक बड़ी सीख ली, दोस्ती सबसे बड़ी ताकत है।